आ देंगे, आ जा। सही आ रहा। मैं बाहर काट दूं? क्या रुपये लग गए टोटल इसमें? परली माई पहुंच जाओ जो ये ले पता नहीं। गजब। तो उसके कराया मुझे फर्क पड़ गई। हाँ मार मुझे दिखा मतलब यो वो लग गिर गया इसका पाइप गंगा जी पे वो लगवा रखा था ना टेंट, हवा में वो पाइप ऊपर को उछल के और वो पत्ती से निकल गई। मरगाड़ भी रखवाए दूसरे बार तुमने या हाँ। बनाए उसने? फार्मेटेक का था बड़ा ही दिख रहा है। टोटल तो 80,000 रुपये लगे भाई इसमें। टैरो से ही ना टायर बाद में भी हुआ है 31,000 रुपये। टैरो सा लगा जी 80,000 रुपये लग गए इसमें। 35,000 रुपये तो लग गए थे। डेंट पेंट ये बदले गए। मरगाड़ से चेंज करवाई नहीं। ये जो है छतरी तेरी और बम्पर और यो 40,000 रुपये मैं दूँगा। बम्पर और छतरी 40 और यो म्यूजिक सिस्टम हाँ। 40 में। पर ये मरगाड़ टेंट में लगे 45,000 35,000 और जो तेरा जो ये मरगाड़ ये अगले ये सब देवबंद लगवाए। हाँ 40 में। तो ये जो ये मरगाड़ तो है फार्म ट्रैक वाले जो उनसे आ रहे 45 में सम्राट मारे। हाँ पसंद स्मार्ट में। स्मार्ट में। हाँ ये लगवाने हैं और वे 5600 रुपये की है और उनकी कोई गारंटी नहीं है। LED में उसकी LED नहीं है। नहीं बढ़िया फर्स्ट क्लास। बल्कि मैंने तो शीशा खोल लिया। लुक पे भी बना दी थी छतरी। छतरी से तो लगी रहा है तो मीटर नहीं बदला तुमने। मीटर ओरिजिनल थे वो जो क्या लगा रहा तुम रहने दो नहीं के बिगड़ रहा है मैं बदल दे बहुत रुपए क्या लगाना है। मैं तो कहीं नहीं कुछ भी कर। ओरिजिनल है रहने दो तुम मत करो रहने दो। ये इसको अलग से सेट करवाई थी। हाँ स्टार्ट हो जाएगा। अंजन भी करवाया दिखा है तुमने इसका कुछ दिन पहले करवाया क्या? इसका भैया अंजन हो गया था पिछली अंजन ना करवाया पंप करवाया था पिछली साल जब मैंने लिया था। अच्छा गेयर बक्सा पिछला हिस्सा अगला हिस्सा सब कंप्लीट करवा दिया था। अंजन अब भी बेद आ गया। मगर हाँ अंजन दम दिखा रहा है एक तरफ एकदम ही। सही है जी। अंजन में पिकअप पिकअप तो वो तो एकदम दिखा दिया इसने स्टार्ट होते ही। हाँ ये बंद कर दूँ। कर दो।